मुद्दे लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। और आरके गोट फार्म कमिंग सून, नियर बाय यू, नियर बाय योर प्लेस, मुंबई। मुंबई। कुछ टूटा हूं, कुछ बिखरा हूं, कुछ पिछड़ा हूं, लेकिन फिर भी आप भाइयों की, आप चाहने वालों की दुआ से आज भी मैं मार्केट में जिंदा हूं। आपके आरके को याद रखना, तो बस दुआ में याद रखना, अपना ख्याल रखना।